गाइस अब मैं बहुत खुश हो चुका हूँ क्योंकि अब मैं ऐसा वैसा आदमी ना रहा, मैं बन चुका हूँ करोड़पति। चलो ये बात अपने दोस्त को बताता हूँ। अरे रॉडी भाई मैं कह रहा चलना मेरी सुन, तुझे पता तेरा भाई बहुत बड़ा आदमी बन चुका है। बोले तो बिजनेसमैन, पैसा ही पैसा कमा रहा हूँ। अब तो भाई टाइम ही नहीं बचता, बहुत बिजी हो गया हूँ। एक तो मेरा 2 चैनल है, वीडियो बनाना पड़ता है, साथ ही साथ ट्रेडिंग भी करता हूँ, बहुत दिमाग लगता है, और पढ़ाई भी करनी होती है, और तो और 3 कंपनी का CEO भी बन चुका हूँ। टाइम ही नहीं बचता यार। वाह यार क्या बात है रॉडी भाई। और हाँ गाइस, अगर आपको फ्री में डायमंड चाहिए तो मेरे चैनल के बायो में जाओ, वहाँ क्लिक करो, फ्री डायमंड वाले लिंक पे वीडियो देखो और डायमंड लूट लो। चलो ठीक है, अब मैं चलता हूँ, ट्रेडिंग का कुछ काम रह गया है। अरे नहीं रुको तो, कहाँ जा रहे हो? अरे कहा ना भाई, टाइम ही नहीं है मेरे पास। तू क्या अंबानी भी कहे ना तो भी नहीं रुक सकता। चलो ठीक है यार जाओ, मैं सोच रहा था तुम्हारे साथ एक कस्टम खेल लूं 1v1। हाँ तो ठीक है, कस्टम खेल के जाऊंगा, तू इतना जिद कर रहा है तो। बस दोस्ती के नाते रुका हूँ। ओहो दोस्ती।